देखो भाई, हमारे बिल्ली ने कुछ कर दिया है जो कि मैंने वीडियो में दिखाया होगा आपको, शॉर्ट वीडियो में दिखाता हूँ आपको कहाँ बैठा हुआ है ये। और वेट करता हूँ, देखो ये देखो भाई, कबूतर मार के खा रहा है ये। अब मैंने खाने को सब देते मगर कबूतर मार के खा रहा है, ये देख रहे हो। अब मेरे को ये डर लग रहा है कि मेरे कबूतर ना मार दे ये। बड़ा जो खिड़की है ना ये वाली, इधर इधर से पकड़ा है इसने, ये इधर से पकड़ खाया इसने।